लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं आप ही के नेपाली भाई के चैनल द SP07 लाइफस्टाइल में। आज एक और ब्रांड न्यू वीडियो के साथ आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम इस वीडियो में दरअसल महादेव का बटुक अवतार का दर्शन करने जा रहे हैं। वीडियो उतना लंबा नहीं है, वीडियो छोटा सा ही है, आपको बोर भी नहीं लगेगा, तो वीडियो को पूरा देखना। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और हाँ यार, आप मेरे साथ इंस्टाग्राम पर भी जुड़ सकते हो। इंस्टाग्राम का जो नेम है आपको यहाँ दिख रहा होगा और लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से जाके फॉलो कर लेना और भाई के साथ जुड़ जाना यार। तो चलिए दोस्तों, विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स जंप टू द वीडियो। जय महाकाली। जय विष्णुदेव, जय ब्रह्मा जी। जय महादेव के बटुक अवतार। जय गणेश जी। कितना क्यूट है ना बटुक अवतार, देखिए ना कैसे रो रही है। वाओ, महाकाली का पूरा गुस्सा शांत हो गया यार नन्हे बालक को देखकर। महादेव ने सिद्ध कर ही दिया। अत्यंत क्रोध का समाधान अत्यंत करुणा ही है। महादेव महादेव महादेव। आज से महादेव का ये रूप बटुक अवतार कहा जाएगा। महादेव महादेव महादेव। स्वामी, अपने वास्तविक रूप में लौट आइए। हाउ क्यूट यार। जय महादेव। ओके गाइस, जैसे कि आपने देखा यहाँ पर फाइनली वीडियो खत्म भी हो चुका है और सच में यार मुझे वीडियो काफी ज्यादा अच्छा लगा। और जो महादेव का बटुक अवतार था ना, वो काफी ज्यादा क्यूट लगा। एक हिसाब से आप मान सकते हो महादेव आपको पता ही होगा कितने खूबसूरत है और उन्हीं का नन्हा रूप है बटुक अवतार। तो मुझे काफी ज्यादा मजा आया। और इस वीडियो से हमें क्या जानने का मौका मिला, आप लोग कमेंट करके बताना यार। इस वीडियो से हमें ये जानने का मौका मिला कि आपको अधिक से अधिक क्रोध है ना, तो आपका वो क्रोध जो है वो प्यार से ही कम हो सकता है। इस वीडियो से वही जानने को मिला। जैसे कि आपने देखा महाकाली जी का क्रोध को कौन नहीं जानता भाई, कोई रोक नहीं सकता। तो उतना बड़ा क्रोध को रोकने के लिए महादेव ने बटुक अवतार का रूप ले लिया और देखिए महाकाली कितने जल्दी परिवर्तन हो गई और पार्वती जी बन गई और बच्चे को प्यार करने लगी। तो यही होता है यार, क्रोध को क्रोध से कभी भी हल नहीं किया जा सकता, क्रोध को हमेशा ही प्यार से हल किया जा सकता है, जैसे कि इस वीडियो में दिखाया जा रहा है महादेव के माध्यम से। तो दोस्तों यही कहना चाहता हूँ, अगर आपको क्रोध है तो क्रोध में कुछ उल्टा सीधा हरकत मत कर लेना यार, बल्कि आपको जिससे प्यार है, आपको जिससे लगाव है, उससे जाके 2 मिनट बात कर लेना। आपका दिल जो है वो शांत हो जाएगा और आप गुस्से में इधर उधर गड़बड़ काम मत करोगे। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, लव यू ऑल। जय नेपाल, जय महादेव, जय महाकाली।